राधा राधा। ये थंडर आ रहे हैं। आज बारिश का सीज़न है। बारिश धीरे धीरे हो रही है सर्दियों की। सर्दी में कमी है। ये गौ महारानी खड़ी हैं। ये स्ट्रीट डॉग्स हैं। वो गाय और इधर चलो आ जाओ। लेकिन इनको बहुत बारिश वारिश में परेशानियां होती हैं और बादल काफ़ी तेज़ हैं। बारिश के लिए हम लोग थोड़ी मिट्टी होती जो इन पे ब्रिक्स पे लग जाती है तो इससे रपटौंधा बहुत हो जाता है। रपटौंधा हमारे यहाँ की भाषा में मतलब स्लिप के चांसेस बढ़ जाते हैं। ये सलमान खान की नानी है। एक गाय ये खड़ी है। चलो थंडर। ये सबको सूंघते हुए जा रहे हैं। बारिश में तेज़ बारिश हो तो मज़ा अलग आता है। शावर रेन में और सर्दियों की बारिश ये थोड़ी समस्या पैदा करती है। ये वन विभाग DFO का ऑफिस है। इसी के पीछे हमारा निवास है। काफ़ी हरियाली रहती, पेड़ पौधे, उसके पीछे DM आवास है। और ये थंडर है। थंडर आओ, इन्हें पोटी के लिए जगह मिल रही है। आओ इधर आओ। ये काफ़ी ढूंढ के किनारे ही पोटी करते हैं। ये पोटी करते हुए से निवृत्त हो गए। चलें, चलो घर चलो जल्दी, चलो। श्री राधा आ जाओ।